नाम पुकारे, एक हुए दिन रैन हमारे। संगीत है शक्ति ईश्वर की, हर स्वर में बसे हैं राम, रागी जो सुनाए रागनी, रोगी को मिले आराम। दोस्तों, आज फिर हम फोक बीट्स योगी स्टूडियो में। स्टूडियो का कल्चर बदल गया है। यह स्टूडियो हमारे योगी अंजाना जी का पहले काली देवी रोड पर हुआ करता था, अब मिनी सेक्रेट के बिल्कुल एडजेसेंट इनका स्टूडियो बना है, और जिसका आज इनॉग्रेशन एक ऐसे कलाकार कहूँ जो पंजाब और हरियाणा की धरती से निकल के आए हैं और योगी अंजाना जी के गुरु हैं, जिनकी शागिर्दी में योगी जी ने बजाना सीखा और लोगों को मुकाम तक पहुंचाया। सबसे पहले मैं राजेंद्र लाडवाल जी, जो गुरदास मान साहब एक नामचीन कलाकार हैं, जिनका नाम लेते ही पंजाब की धरती तिरकने लगती है, पूरा हिंदुस्तान थिरकने लगता है, उनके सहयोगी रहे हैं और उनके साथ आपने पूरे यूरोप में टूर किया है। नमस्कार जी। और योगी जी के स्टूडियो का इनॉग्रेशन और उद्घाटन आप अपने दस्ते मुबारक से कर रहे हैं। बहुत बहुत मुबारक है जी, ये इनका प्यार है जिन्होंने इन आदरमान हमें बुला के दिया है, और बहुत ही मेहनती कहूँगा, बहुत ही ज़्यादा मेहनती है। परमात्मा इनको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की बख्शे, आगे बहुत ही तरक्की करें। आप गुरदास मान साहब के साथ बहुत देशों में गए, पूरे हिंदुस्तान में घूमे और आपने भी मुकाम हासिल किया और अपने शिष्य को भी मुकाम दिवाया। हाँ जी, काफ़ी सिंगरों के साथ बजाने का मौका मिला, बाहर फ़ॉरेन भी बड़े बड़े टूर किए हैं, यहाँ भी बड़े बड़े शो किए हैं। अब हम भी दुआ करते हैं परमात्मा ये भी अपने मकाम पे एक बहुत बड़ा मकाम हासिल करें, ये हमारी दुआएं इनके साथ हैं। मैं चाहूँगा कि एक फ्लूट की धुन से इनके स्टूडियो का फ्लूट आपके साथ ही रखी है, बिल्कुल जरूर ऐसी धुन सुनाइएगा कि लोग मंत्रमुग्ध हो जाएं। आप तो मल्टीपर्पज़ ऑर्गन प्लेयर हैं। सर, ये राग कौन सा था? देश राग है जी। देश राग। हाँ जी, एक राग में और बजा दीजिए बस, फिर लो मैं आपको पहाड़ी के राग का थोड़ा सा फोक सुना दीजिए। धन्यवाद साहब, आपने बांसुरी की मधुर धुन से योगी जी के स्टूडियो का उद्घाटन किया है। हमारी शुभकामनाएं योगी जी को हैं। मैं योगी जी से जानूंगा, बहुत अच्छा लगा सब। योगी जी, अनजाना नहीं मत लिखिएगा, मुझे अखरता है, आप तो कुल्लूस लिखते हैं। आपकी पहचान बड़े दूर दूर तक है। लाडवाल साहब के आप शिष्य रहे, जिन्हें अपना गुरु मानते हैं, और ये गुरदास मान साहब के साथ काम करते रहे हैं। यहाँ पहुँचे स्टूडियो में आपने बिल्कुल मैं बता देना चाहूँगा कि गुरदास मान जी ने बलकार सिद्धू जी के साथ भी और भी बड़े जो पंजाब के आर्टिस्ट हैं जिन्होंने उनके साथ काम किया है, और मैं उनका शागिर्द हूँ या उनका बेटा, उनका स्टूडेंट हूँ, तो मुझे फ़ख्र महसूस होता है इस बात के लिए कि मैं इतनी बड़ी पेड़ की टहनी हूँ। तो इस बात के लिए मैं परमात्मा का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि मुझे इतने बड़े घराने से जुड़ा उन्होंने। बहुत बहुत थैंक यू उनका। आपने बहुत से ऐसे जिनको थोड़ी बहुत गाने में रुचि हो, गायन में रुचि हो, और उनको रियाज करवा करवा के मुकाम दिया है। इतनी क्या खूबी है आप में, आपके स्टूडियो की तरफ खींचे चले आते हैं बड़े बड़े कलाकार। बस सर, ये सभी का प्यार है और सभी का मान सम्मान जो मुझे मिलता है, मैं अपनी तरफ से जो मेरा कर्तव्य बनता है बस उसी को निभा रहा हूँ।
बाकी लोगों को अच्छा लग रहा है, तो ये भी मेरे लिए बहुत अब ये अच्छी- स्टूडियो आपने मिनी सेक्रेटरीट के बिल्कुल साथ बना लिया है। ये अभी क्या था कि पिछले स्टूडियो में आपको भी पता है कि थोड़ी सी प्रॉब्लम की वजह से उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ गई थी, तो इसको शिफ्ट करना पड़ा। तो अभी ये जींद बाईपास इसको हम कह सकते हैं, हाँसी के पास, न्यू कोर्ट के पास जींद बाईपास, अगर सेन चौक भी इसको बोल सकते हैं, तो यहाँ पे किया। एक नवोदित कलाकार है आपके स्टूडियो में आए हैं जिनको मुकाम दिया। रमन जी से मैं बुलाना चाहूँगा। आपकी वो पाकिस्तान के वो फास्ट बॉलर हैं, वो क्या नाम है उनका, वसीम रकम। उन जितनी हाइट है। सर आपने गायन विद्या जिन से बिलोंग करते हैं? नहीं नहीं सर, भवानी भवानी खेड़ा से। तो एक आज योगी जी के स्टूडियो का पुनर्उद्घाटन हो रहा है, एक सुना दीजिए, कोई पुराना नगमा सुना दीजिए। चलो रोम रोम तेरा नाम पुकारे, एक हुए दिन रैन हमारे, हमसे हम ही छिन गए, जब से मिले नैन तिहार, सजदा आपने तेरी काली अखियों से जिंद मेरी जागे, धड़कन से तेज दौड़ूं सपनों से आगे, अब जान लुट जाए ये जहां छूट जाए, संग प्यार रहे मैं रहूं ना रहूं सजदा, तेरा सजदा करूं मैं तेरा सजदा, दिन रैन करूं ना ही चैन करूं तेरा सजदा। सजदा हम आपको करते हैं। थैंक यू सर। नजरें जो मिली तेरे काजल ने कहा, कुछ जुल्फ के उमड़ते हुए बादल ने कहा, जो राज मैं कह ना सका कोई वो उड़ते हुए तेरे आंचल ने कहा। आपकी मखमली आवाज़, वेलवेट वॉइस और आपकी बंसुरी की मधुर धुन, थैंक यू। मेरे भाई योगी जी का स्टूडियो इसी तरह फलता फूलता रहे। अब आपको काली देवी जाने की ज़रूरत नहीं है। फिर मैं बता दूं कि योगी जी का स्टूडियो मिनी सेक्रेटरीट के पास आ गया है। कहीं बाहर नहीं गए, आप ही के शहर के अंदर म्यूजिक की धूम मचाने के लिए। चले जाते हैं आपकी महफिल से हम योगी जी, दिल घबराए तो फिर बुलाइएगा। देखते रहिए हाँसी की आवाज़। मैं मेरे वरिष्ठ सहयोगी रवि सैनी के साथ राजीव बंसल का सलाम।